अगर ये जानवर सच में होते तो आज धरती पर इंसानों का नामो निशान नहीं होता। चलिए देखते हैं। नंबर 1, बाघ प्लस ईगल। नंबर 2, शेर प्लस कछुआ। नंबर 3, लोमड़ी प्लस तोता। ये वाला तो बहुत ही खतरनाक है। इसे देखने से पहले लड़कियों को तो सब लोग लाइक करते हैं। आज देखते कौन कौन अपने पिता के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट में आई लव पापा लिखता है। लोमड़ी प्लस तोता।